मेरा नाम नितिन है, मैं मणिमाजरा से हूँ। तो मैंने हाल ही में ग्रेडिस स्कूल में एडमिशन लिया था फॉर पीटी एग्जाम और हाल ही में मैंने एक पीटी एग्जाम दे दिया है और अभी मेरे को अपना स्कोर मिला है तो वो बहुत अच्छा है। तो इसमें मेरे को अंकिता मैम ने बहुत मदद करी जो यहाँ पीटी ग्रेडिस स्कूल ऑफ लर्निंग ये सेक्टर 11 पंचकुला में है। यहाँ पर और इंग्लिश कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर आपको किसी भी इंग्लिश की तैयारी करनी है तो आप यहाँ पे ले सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं अपना डिजायर तो एक बार आप यहाँ विजिट करिए। Congratulations, Pariko.